बहुत ही बुरी खबर आ रही है। साउथ अफ्रीका में 66 बच्चों की मौत हो गई है। डब्ल्यूएचओ ने एक अलर्ट जारी किया है क्योंकि वो भारतीय कंपनी थी मेडोना फार्मास्यूटिकल लिमिटेड, जिसके 4 कप सिरप अभी डब्ल्यूएचओ के अलर्ट में हैं, जिससे बच्चों की मौत हो रही है। पहला फ़ोटो मैं आपको इसमें दिखा रहा हूँ, आप इसे ज़रूर ध्यान से देखें और इस वीडियो को शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा। अभी इस कंपनी पर कार्रवाई जारी है क्योंकि ये क्यों हो रहा है और इस कप सिरप को शायद बैन भी किया जा सकता है। इस वीडियो के नीचे मैं सारे वेबसाइट के लिंक दे रहा हूँ जिसमें आप जाकर देख सकते हैं कि डब्ल्यूएचओ ने जो मैंने सारी बातें कही है वो सबूत के तौर पर सारी चीज़ बता दी है। ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।